पेस्ट्री, ठंडी ड्रिंक सब तैयारी हो रही है और किट्टी मेरे साथ है। ये प्लेट इधर खिसका दे। शाबाश। कोल्ड ड्रिंक भी बॉक्स में रख देते हैं। तो बच्चों का बैच आ गया। इतना सब कुछ है। आओ सर्व करते हैं। Mommy's back. क्या लाए हैं तुम्हारे लिए किटी? ये तुम्हारी फेवरेट चॉकलेट और ये पेस्ट्री चॉकलेट वाली। ये